To begin with, we have to figure out what language to do our conversation in. Monaranjan Bapari is fluent, of course, in Bangla, the language that he has lived in and writes in. He is also fluent in Hindi. To speak in any other language, he needs certain inducements. So are we comfortable with a conversation in Hindi? My Hindi is awful, but are you good with Hindi? The other alternative is we speak in Hindi or Bangla and I interpret as we go along in English. Which would you prefer? How many people want Hindi? How many people want an interpretation as we go along? Okay, so let's do Hindi, and then if necessary, I will interpret as we go, all right? If that's okay with everyone. My Hindi is awful, by the way, so Monaranjana will do most of the talking. How about the inducement? The inducement comes after sundown. Monaranjana, Shuprabhat. Mike le lijiye. Mike le lijiye. So, I ekto English te apna ekto background di dichi. So, Monaranjan Bapari came over with his family at the age of about 2 from East Bengal after the partition. The migration on the east, unlike the one in Punjab, took place over many years. It did not happen at one shot. So, he came a few years later with his family. And among the many things that happened to him was that he was in a refugee camp, and one night he was left for dead, thinking that he'd actually died because illnesses were rife over there. The practice was to dispose of bodies in the forest and it was late at night, he was not taken to the forest at night for fear of being attacked by animals. In the morning when they planned to take his body, they found him alive, which is why he is here tonight. So obviously a man who escaped death once has escaped death many times. His life story is available in his scintillating autobiography, which I would suggest if any of you are interested, you must read. But I'm going to go straight to the point. Monaranjanda, aapne... mic le lijiye. Aapke jeevan mein to shuru mein aapne bahut kuch kaam ki thi, par uske baad ek time aaya jab aapne banduk bhi utha liya tha. Phir apne banduk kyun chhod diya aur kalam kyun utha liya uske baad? फिर से आप सबको नमस्ते. आप सबके साथ वार्तालाप करने के लिए हमें हिंदी का सहारा लेना पड़ रहा. मेरे मातृभाषा बांग्ला है, उसमें मैं बोलूंगा तो आप समझेंगे नहीं, और आपका जो मातृभाषा है वो हम बोल नहीं सकते. तो ऐसे एक भाषा का सहारा हमें लेना पड़ रहा जो ना तो आपका ना मेरा. क्या करूं, बंदूक छोड़ के कलम को क्यों उठाया? किसी ने कहा, महापुरुष ने कहा कि बंदूक से ज्यादा ताकतवर कलम होता है. हमें भी उस पर विश्वास हो गया था, तो हमने सोचा कि क्यों ना ये भी एक बार आजमा लिया जाए. लेकिन आज मैं बोल रहा हूं कि जब युद्ध चलता होगा, लड़ाई जब चलता होगा, तो वहां कलम आपका कोई काम नहीं करेगा, वहां बंदूक का ही जरूरत पड़ेगा. और जब शांति आ जाएगा, शांति का पीरियड, युद्ध का पहले का समय, उस समय आप कलम का इस्तेमाल कर सकते हैं. लेकिन युद्ध जब शुरू हो जाता है, उस समय कलम आपका कोई काम नहीं करेगा. रहा बात मेरा, मैं मेरे बात बोलने के लिए थोड़ा दूर से शुरू करूंगा. हो सकता है आप सबको किसी को बुरा भी लगे, लेकिन क्या करूं, और मेरा भी बुरा लग रहा बैठ बैठ के बोलने के लिए. मैं खड़ा होके बोलने का आदत हमारा, तो फिर बैठ के बोलना पड़ रहा है, ये भी एक बुरा लग रहा. अभी आप लोग अमृत महोत्सव मनाए ना, 75 साल. आप लोग जिस समय आजादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं, हम लोग रो रहे हैं. आपका जो मुक्ति का दिन था, आजादी का दिन था, वो हमारा देश का बंटवारा का दिन था, हमें अपने घर से बेघर होने का दिन था.
आजादी आपके लिए था और रोना मेरे लिए। पूर्वी बंगाल, हालांकि आजकल कुछ लोग हमें बांग्लादेशी बोल के चिन्हित करने का प्रयास कर रहा, क्योंकि हम बांग्ला में बात करते हैं, लेकिन हम बांग्लादेशी नहीं है। बांग्लादेश का जब जन्म हुआ उससे बहुत पहले, जब भारत देश था, जब इसका बंटवारा हुआ, हम उस देश का निवासी है, हम पूर्वी बंगाल की निवासी है, बांग्ला हम बोलते हैं। बहुत लोगों को यह बात मालूम नहीं कि भारत में भी बंगाल का एक कुटका है, सब उस पर चला नहीं गया, सब बांग्लादेश नहीं बन गया, दो हिस्सा बना, एक हिस्सा इस पर भी है, हम वहां के निवासी है। आजकल हमारे खाने पर भी प्रहार किया जा रहा, हम मछली खाते हैं, ये परेश रावल आप सबको मालूम है, बहुत बड़े अभिनेता है, उनको बहुत हम सम्मान करते थे, लेकिन वो हमारा मछली खाने के ऊपर में भी बार करने लगा। हम मछली खाते हैं इसलिए हम अपराधी है, गुनाहगार है, हम बांग्लादेशी है। ये जो हम सबको पूरा देश भर में एक अपराधी के तौर पर प्रस्तुत किया जा रहा, और सिर्फ हमको नहीं, ऐसा दिन आएगा एक दिन हर कोई को उन गुजरातियों के पैर के तले दबाने का कोशिश करेगा, ये शुरू हो चुका है। तो जब देश का बंटवारा हुआ हमसे कोई पूछा नहीं कि तुम बंटवारा चाहते हो क्या नहीं, श्यामा प्रसाद मुखर्जी कुछ कुछ लोगों ने मिलके उनके स्वार्थ की पूर्ति के लिए हमारा देश को बंटवारा कर दिया। क्यों किया? वो बोलते हैं जिन्ना का लिए किया, जिन्ना मुसलमान का ये अलग से एक प्रदेश, एक देश मांगा तो उसके लिए करना पड़ा। आज मोदी जी, अमित शाह, ये पूरा भारत देश का हिंदू का एकमात्र नेता नहीं है, एक कुटका का नेता है, एक टुकड़ा का नेता है, सबका नहीं। जिन्ना भी सब मुसलमान का नेता नहीं थे, वो सिर्फ पश्चिम पाकिस्तान की कुछ लोगों की नेता थे, हमारे पूर्वी बंगाल वहां के मुसलमान कभी उनका साथ नहीं गए, उनका एक अलग से पहचान था। फिर भी मान लिया जाए कि जिन्ना की कहने पर आपने देश का बंटवारा किया तो ठीक है, तो बंगाल का जब विभाजन किया तो तमाम जो मुसलमान जिला है उस पर जाना चाहिए था, जो हिंदू जिला है सब इस पर आना चाहिए था, ऐसा नहीं हुआ। बंगाल का चार जिला जिसमें नमसूत्र लोग निवास करते हैं, नीची जाति के लोग, चंडाल बोला जाता जिसको, ये चार जिला खुलना, बरिशाल, फरीदपुर, जसोर, उस पर छोड़ दिया। और जिन चार जिला मुसलमान भरे पड़े हैं, मालदा, मुर्शिदाबाद, नदिया, दिनाजपुर, इस पर ले लिए। क्यों? अगर उन चार जिला को जहां हिंदू निवास करते हैं वो चार जिला को इस पर ले लिया होता और इन चार जिला को उधर दे दिया होता तो आज जो घुसपैठिया, अनुप्रवेशकारी ये सब बोला जा रहा बंगालियों को, ये बोलना तो नहीं पड़ता। क्यों किया गया? हमारे हिंदू होते हुए भी हमें पाकिस्तान में क्यों ढकल दिया गया? इसलिए दिया गया, उस समय इस बात वो लोग बताएगा नहीं, लेकिन हम लोग को बताना पड़ेगा, सत्य जो है वो सब आपका सामने रखना पड़ेगा, आप लोगों को सामने रखना पड़ेगा। उस समय ये हुआ था, भारत के विभाजन के बाद संविधान सभा में जाने के लिए, संविधान बनाने के लिए जो कमेटी बना था उसमें जाने के लिए बाबा साहेब भीमराव रामजी अम्बेडकर बम्बई से चुनाव में खड़ा हुआ था। वहाँ ब्राह्मणवादियों ने, मनुवादियों ने उनको हरा दिया चुनाव में, और हराने के बाद में वल्लभ भाई पटेल ने उछल कूद के बताया, चिल्लाया कि अम्बेडकर के लिए संविधान सभा का दरवाजा तो दूर की बात, हमने खिड़की तक बंद कर दिए। अब उसी बाबा साहेब को बंगाल का शेर महाप्राण जोगेंद्रनाथ मंडल, बरिशाल का वीर, वो बुला के ले गए वहाँ, और उसी पूर्वी बंगाल से उनको चुनाव में जीता के संविधान सभा में भेजा। तो ये जो
उस पार का जो नीची जाति के लोग, जिसको पहले चंडाल कहा जाता था 1911 साल के पहले, और आप उसको जिनको नमोशूद्र और मोतुआ कहा जाता है, ये और इधर बाबा साहेब का जो महार जाति गोष्ठी जनगोष्ठी, ये बहुत ताकतवर दोनों गोष्ठी है। ये दोनों अगर मिल जाए तो मनुवादी और पूंजीवादी का और ब्राह्मणवादी का खतरा पैदा कर सकता है। वो इसलिए डर रहे थे, तो जब बंटवारा हुआ तो इन नमोशूद्र और मोतुआ को उस पार फेंक दिया, जाओ ये दोनों में आपस में मेलजोल ना हो पाए, इसलिए ये चार जिला को उस पार ढकेले गया। ये एक मनुवादियों की षड्यंत्र था। और भी एक बात था, एक तो मुसलमान वाला बात उसको हम अब छोड़ ही देते हैं, और एक बात यह है, कुछ ब्राह्मणवादी, कुछ मनुवादी, कुछ बंगाली विरोधी बांग्ला से डरते हैं। 6-6 नोबेल पुरस्कार बांग्ला लाया, अब आंदामान चल के देखिए 556 कैदी का नाम हुआ लिखा है, उसमें 326 सिर्फ बांग्ला का ही था। हमारे बंगाल सबसे पहले उन अंग्रेज का सीने में गोली दागा था। जब कुछ कुछ प्रदेश के लोग, जाति गोष्ठी के लोग अंग्रेज का तलवार चढ़ रहे थे, तो उन तलवार चढ़ने वाले लोग का सामने हम तो अच्छे नहीं बन सकते, वो तो हमारे दुश्मनी करेगा करेगा। तो आज इसके लिए बांग्ला का ऊपर में इतना गुस्सा इन लोग को, हमारे खाना पीना रहन सहन सबका ऊपर में वो लोग बार कर रहा, क्यों कि हमें देश में एक अपराधी प्रतिपन्न करने के लिए वो लोग भरसक प्रयास किए जा रहे हैं। अभी अभी चुनाव हुआ बंगाल में, आप सबको मालूम है किन मोनुवादी और किन ब्राह्मणवादियों को हम नाम लेना नहीं चाहते, आपको मालूम है हम लोग कैसे उसको धूल चटवा दिए वहां। श्यामा प्रसाद का जन्मभूमि बलागढ़ क्षेत्र, जहां पिछले चुनाव में ब्राह्मणवादी ताकत 36,000 वोटों से जीता हुआ था, और हम चार जिला के पार 24 परगना से उस जिला में गए, 22 दिन हमको समय मिला था, और उसी मिट्टी में उन्हीं की पार्टी को उन 36,000 को कवर करके फिर 9,000 वोटों से हमने जिताया, हमने चुनाव लड़ा, और आज मैं एक विधायक भी हूँ, सिर्फ एक राइटर नहीं। तो देश का जब बंटवारा हुआ हम लोग को इस पर आना पड़ा, हम लोग को इस पर आना पड़ा। उस पार से जो लोग आए, दो किस्म के लोग थे, एक वही बंटवारे के पक्षधर ऊंची जाति के लोग, और हम जो विरोध करने वाले नीची जाति के लोग। ऊंची जाति का लोगों के लिए, क्योंकि इन ऊंची जाति के लोग हर पार्टी में यही लोग नेतागिरी करते हैं, हमारे लोग तो खाने पीने के लिए मजबूर है, वो तो खेत खमर में मेहनत करने पसीना बहाने चले जाते हैं, राजनीति में उनका तो दिलचस्पी है नहीं उतना, लिखाई पढ़ी भी उतना नहीं जानते, लिखाई पढ़ी सीखने के लिए हमें मौका तो दिया नहीं गया, हमारे लोग कभी स्कूल नहीं जा पाए, हम भी बचपन में गैया बैला चराया करते थे, आप लोग को जो जो हमारे पुस्तक पर आत्मकथा उनको मालूम है, बचपन में हमारे चाय दुकान में गिलास धोना पड़ा, उससे पहले गैया बैला चराने पड़ा, उसके बाद में मुटिया मजदूरी करना पड़ा, उसके बाद में बंदूक उठाए और जेल गए, वो बात थोड़ा बाद में बता रहा हूँ। तो ये जो हुआ, नीची जाति के जितने लोग आए उनको बंगाल में उन ऊंची जाति के लोग रहने नहीं दिया, दंडकारण्य आंदामान मालकानगिरी नैनीताल 18 प्रदेश में उनको बिखरा दिए, एक जगह रहने नहीं दिए। और ऊंची जाति के लोग जो है उसी 1950 साल तक 154 कॉलोनी बना दिया गया था बंगाल में उन ऊंची जाति के लोगों के लिए। विजयगढ़ नाम का एक कॉलोनी जो आपका इजराइल से भी बड़ा है, वो एक कॉलोनी बना दिया गया था सिर्फ ऊंची जाति के लोग के लिए। हम जैसे लोगों को वहाँ रहने के लिए, हम लोग कोई अगर वहाँ पहुँच जाते थे तो हमको मारपीट के भगा दिया जाता था, हमको वहाँ जमीन नहीं दिया गया। तो इसी तरह जीवन हम लोग को जीना पड़ा, कैंप में हम लोग को डाल दिया गया, ऐसा चावल वहां दिया जाता था, लोग मजाक उड़ाते थे उन चावल के बारे में, बोलते थे एक ही गोडाउन में 3 ट्रक चावल
लोड होता है, तीन ट्रक, एक ट्रक चिड़ियाघर चला जाता, एक ट्रक जेल के कैदी के लिए चला जाता, एक ट्रक हमारे कैंप में आ जाता हम सबके खाने के देने के लिए। हम रिफ्यूजी कैंप शिरोमणिपुर में हमारा बचपन बीता। आप अभी वहां तो जंगल पड़ा है, इतने बच्चा मरे, इतने लोग वहां, हर दिन चीता का जो आग वो जलता था, उन डरावना परिवेश में हम जिंदा रहे। तो ये जो जीवन, विस्तार से बोलना चाहूंगा, हमारे पास उतना टाइम भी नहीं है। हम करीमगंज गया था एक बार एक मीटिंग में, तो हमें दो दिन में 6 घंटा तक बोलना पड़ा था, एक दिन 4 घंटा, एक दिन 2 घंटा। इतना समय कहाँ देंगे, समय तो आधा घंटा 6 घंटा तो आप लोग बैठेंगे भी नहीं और हमको बोलने का समय देगा भाई। लेकिन हम हमारा आत्मकथा जो पुस्तक में लिखा उसको हम विस्तार से बताएंगे तो हम 4 घंटा आपको बैठा के रख सकते हैं, हमारा बात सुनने के लिए आपको हम मजबूर कर सकते हैं। तो ये जो जीवन है जिसके सामने कोई रोशनी नहीं है, हमारे पास खाने का कोई साधन नहीं था, कितने दिन पानी पी के हमारा दिन बीता। आज तो हम 5-star होटल में खाना खा रहे हैं, सो रहे हैं फुटपाथ में, जादवपुर रेलवे स्टेशन में हम इन अंगोछा बिछा करके सोया करते थे, पैसा मिले तो सत्तू बत्तू जो भी हो एक आध रोटी खा लेते थे, नहीं तो पानी पी के, ऐसा जीवन हमारा बीता वहाँ। तो ये जो जीवन जिसके सामने कोई रोशनी नहीं है, मार्गदर्शक कोई नहीं है, कौन सा अच्छा काम कौन सा बुरा काम बोलने वाला कोई नहीं है, उससे आप अच्छा चीज क्या उम्मीद कर सकते हैं, हमारे से भी आप उम्मीद नहीं कर सकते। तो हम बुरे काम किए, अब कोई बोलता है बंदूक उठा लिए, कोई बम उठा लिए, जो भी किए, मतलब उस समय हम मजबूर थे। ये जो समाज है, एक आदमी का पास इतना पैसा इतना पैसा इतना पैसा कि मत पूछो, पहाड़ भी बना दो पैसे से तो भी कम नहीं होगा, और एक आदमी का पास खाने का लिए 2 जून खाने का लिए पैसा नहीं। आज भी इस देश में 40 करोड़ लोग ऐसा है जिनको दिन में 35 रुपया कमाई है ना, अभी की बात आपको बता रहा हूं, आप ही लोग पेपर में लिखते हो तो बात, किस देश का निवासी है हम, अब अमृत महोत्सव मना रहे हैं ना, और 40 करोड़ लोग ऐसा है जो रात को पानी पी के अंगोछा पेट में लपेट के सोना पड़ता है, उस देश का निवासी हम है। किसके लिए अमृत महोत्सव, हमारे लिए तो नहीं। तो हमारे रास्ता भटक गया था और हम हमारा फिसला हुआ पैर हमें एक दिन ले फेंका जेल में। तो एक जन्म जो है, एक जिंदगी हम जी चुके थे और जेल जाने के बाद से हमारा एक दूसरा जिंदगी शुरू होता है, जिस जिंदगी के बदलत हम यहां पर बैठ सकते हैं, आप हमको बैठाते हैं। उस जिंदगी के बारे में थोड़ा बता दूं तो तब तक शायद टाइम हो जाएगा, है ना। जेल जब हम गए तो हम बहुत रो रहे थे, ऐसा कोई नहीं है, हालांकि लड़कियों को शादी हो जाए, माँ बाप का घर छोड़ के घर दूसरे का घर में जाना पड़े, पराया घर में, हो सकता है वो रोएगा नहीं, लेकिन जेल गया और रोया नहीं, ऐसा क्या मर्द और क्या महिला, सबको रोना पड़ता है पहली बार, दूसरी बार ना भी रोए लेकिन पहली बार तो रोएगा। हम बहुत रो रहे थे, एक इंसान 60-65 साल उम्र का, वो खिड़की में बैठ के, हालांकि वहां के जो खिड़की होता है ना 5 फुट का ऊपर में होता है, 5 फुट से नीचे नहीं, क्योंकि बाहर से कोई अंदर का कुछ ना देख पाए और अंदर से कोई बाहर का कुछ ना देख पाए। तो वो आदमी खिड़की के ऊपर में बैठ के बाहर का तरफ देख रहा था, 4 साल उसको हो गए जेल में, बाहर कभी देख नहीं पाए। तो हमें देखा तो रो रहा था, तो पूछा क्यों रो रहा, जेल में रोना गुनाह है। आप सब कोई किसी में किसी कोई जेल में गए, एक भी कोई नहीं,
कोई नहीं, बहुत कुछ आप देख नहीं पाए। लेनिन ने कहा कि सबसे बड़ा विश्वविद्यालय, सबसे बड़ा विश्वविद्यालय वो होता है जेल। लेनिन ने कहा, हमने नहीं कहा। अगर सच्चे में भारत को पहचानना है, परखना है, देखना है, समझना है, तो एक बार आपको जेल में जाना चाहिए कम से कम। आप देख पाएंगे कि भारत का चेहरा क्या है, किस भारत में आप निवास करते हैं, वो देखने से आपको पता चल जाएगा। बिस्तर से बताऊंगा, समय नहीं है। तो जेल में रोना गुनाह है, क्योंकि एक आदमी 10 साल से जेल में पड़े हैं, ना घर के लोग कोई आता उसको देखने, बहुत बेचारा दुखी होता है जेल में। अब हम रोना शुरू करेंगे तो उनको भी रोना आ जाएगा, घर के लोगों के लिए, उसको देखते दूसरा को, तीसरा को, चौथा को, तो सबको ही रोने को चालू कर देगा। तो इसीलिए पहले जो रोता है उसको पीटना चालू कर देते हैं, उसको रोना रुकाना है के लिए। तो हम बच्चे हैं, हमें पीटेगा तो वो डर के मारे बोला मात्रो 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 मात्रो, क्या हुआ, कौन सा केस, क्यों रो रहा, एक माह दो माह के लिए जेल आए हैं। जैसे आप लोग, हम अभी कलकत्ता से बेंगलोर देखने हैं, तो कुछ लोग ऐसे ही जाते हैं जेल घूमने का, हमने वो ऐसे ही सोचा कि थोड़ा दिन घूम ले, गा ले, खा ले, फिर उसके बाद निकल जाना, रोना क्या बात है। तो बोला क्यों रो रहा, हमने कहा बहुत बड़ा केस लेकर अंदर आया इसलिए रो रहा हूं। बहुत बड़ा, कौन सा केस, हमने कहा पुलिस बोला कि 10 साल तक तेरे को जेल में सड़ा दूंगा। आप कुछ बोलेंगे नहीं, अच्छा। अरुण अब्दा हमारे बहुत बहुत बड़े मित्र हैं, इनकी बदौलत हम आप तक पहुंच पाए, हमारा बहुत सारे पुस्तक इन्होंने ट्रांसलेट किया, तभी आप लोग हमें जान पहचान पा रहे हैं, नहीं तो हम तो बांग्ला में लिखने वाला, छोटी सी जगह में सिमट कर रह जाने वाले, तो इन्हीं लोग हमको विश्व को चिन्ह जान पहचान कराया विश्व से। तो एक आदमी 10 साल जेल काटेगा, उस तरह अपराध करने के लिए उसका चेहरा भी वैसा होना चाहिए ना। हम तो छोटे थे, दुबला पतला, बहुत दिनों का भूखा, हम कैसे ऐसा कुछ कर सकते हैं कि 10 साल जेल हो जाए। जिन पुलिस वाले हमें पकड़ा था वो हमको लाल बाजार लकअप में लेके वो बोल रहा था एक गाली दूंगा, हालांकि वो गाली नहीं है, वो बीबी का भाई, वही हमें बोला साले तेरे बदन में आधा किलो मांस नहीं है और तू ये सब करता है, तेरे को काट दूंगा तो आधा किलो तो गोश्त नहीं निकलेगा, वो बोल रहा था। मतलब आधा किलो गोश्त भी नहीं था, हड्डी हड्डी था सिर्फ। तो उन्होंने भी विश्वास नहीं किया, वो बुजुर्ग ने जिन्होंने बैठा था, कि इस आदमी ने ऐसा कुछ अपराध कर सकता है जिसमें इसको 10 साल जेल होगा। तो उन्होंने कहा कौन सा धाड़ा लगाया देखना, एक राशन कार्ड टाइप का एक कागज मिलता है जिसमें वजन, नाम, पिताजी का नाम, निवास, कब पकड़ा गया, कब इसको छोड़ा जाएगा, कौन सा केस है, वो सब उसमें लिखा होता है। हमारे पास भी एक राशन कार्ड टाइप का उस तरह के कार्ड दिया गया था, हमें हमारा हाथ में था, लेकिन हम पढ़ना लिखना जानते नहीं है। हमने उनको कहा हम तो पढ़ना लिखना ही जानते। तो उस आदमी हम पर इतना गुस्सा हुए, हमारे लेख में हमने लिखा कि उनका एक आंख में बुद्ध का दया कृपा था और दूसरे आंख में दुर्वासा का क्रोध था। क्रोधित हुए हमारे ऊपर, फिर बोले वो दे दे हमारे पास दे। तो देखा तो उसमें धारा लगा हुआ था 148, 149, 307, 3+5। ये जो 307 ये इस तरह की धारा है कि हम किसी को मारना चाहते थे, वो उसका किसी किस्मत अच्छा था वो बच गया, इसमें 10 साल सजा हो सकता है। कानून कैसा होता है मालूम आपको, जैसे सीमेंट आप उसमें पानी डाल दो, पानी डालने का 2 घंटे 3 घंटे 4 घंटे के बाद अंदर आप उसको किसी भी एक शक्ल दे दो, रूप दे दो, ऐसा ही रहेगा।
और 24 घंटा वो अगर निकल जाए तो फिर आप उसको कुछ नहीं कर सकते। कानून भी इस तरह है, जब हमें पकड़ा, जब आपको पकड़ेगा, हालांकि इसमें से किसी किसी को तो जरूर पकड़ेगा कभी ना कभी, आपको बैठा देगा। अनारकली को जिस तरह चारों तरफ दीवार बना दिया गया था और उस तरह बनाएगा पुलिस, आपका एक लॉयर होगा, वो जाएगा उन ईटा में से थोड़ा सा छेद करके रख देगा और उसके बाद जब केस चलेगा उन छेद को बड़ा करके वहीं से आपको निकाल लेगा। लेकिन आपके पास कोई लॉयर ना हो तो पुलिस ऐसा दीवार बना देगा कि आप निकल नहीं सकते। हमारे धनंजय को आपको मालूम है फांसी भी दे दिया गया, लेकिन वो निर्दोष था, उसके पास पैसा नहीं था, वो लड़ नहीं पाए। हम दो दिन पहले उन्हीं जेल में गए थे जहां धनंजय को फांसी में टांग दिया गया था, वो हम अभी देख के आए दो तीन दिन पहले। तब उनको हम पर दया आए, उन्होंने कहा कि 10 साल तेरे वकील तो तू इधर नहीं सकता, तो पुलिस अपने मनमर्जी केस तो बना देगा, हो सकता है तेरे को 10 साल रहना पड़ जाए। तो जेल में तू रहेगा, थोड़ा बहुत लिखाई पढ़ाई सीख लेगा तो हल्का फुल्का काम मिलेगा राइटर का, कोई है? 2 मिनट बाकी है, क्या करें, 2 मिनट। उन्होंने हमें लिखाई पढ़ाई सिखाया कि लिखने से हमारी जिंदगी कुछ बेहतर हो सकता है। इसके लिए जेल से जब निकले तो हम रिक्शा चलाया करते थे। एक बार हमारे रिक्शा में सवार हो गए महाश्वेता देवी, हम उनको पहचानते थे नहीं। हमने एक पुस्तक पढ़ा था, उसमें एक शब्द था जीजी विशा, उसका अर्थ हमें मालूम नहीं था। हमने उनसे पूछ लिया कि ये जीजी विशा का अर्थ क्या है, उन्होंने कहा इन शब्द तेरे को कहां से मिला, हमने कहा पुस्तक से, तेरा पढ़ाई लिखाई कितना दूर, हमने कहा हमने कभी स्कूल गया नहीं तो कैसे पढ़ लेता है, हम बोला ऐसे ही हम सीख लिए। तब बोला, उस समय उनका ही एक पुस्तक हमारे रिक्शा का सीट का नीचे दबा हुआ था, तब उन्होंने कहा कि हमारे एक पत्रिका निकलता है भर्ती का नाम है, तू उसमें लिखेगा तो छाप दूंगा। तो बड़ी मेहनत के बाद, कोशिश के बाद एक लेख हमने तैयार किया था, वो पत्रिका में छाप गया था। छापने के बाद में जुगंतर कागज में उसका एक रिव्यू आया था और लोग उस समय विश्वास ही नहीं कर रहे थे कि एक आदमी जो कभी स्कूल नहीं गया, राजनीति समाज नीति के बारे में उनका इतना सूझबूझ है। तब लोगों ने फिर मेरे पास दोबारा से आने लगे और बोलने लगे कि हमारे पत्रिका के लिए एक लेख दो, हमारे पत्रिका का एक लिए एक लेख दो। इसी तरह लिखाई चालू हुआ, लिखते लिखते आज हमारे पास 27 पुस्तक है, ऐसे 27-25 पुरस्कार भी होगा। पिछले माह हमें शक्ति भट्ट पुरस्कार मिला, बंगाल से मिला बंगभूषण, और जैसे भी मिलते मिलते हम नहीं पाया सके तो बस। और सबसे बड़ा, जितना बड़ा पुरस्कार जहां से भी मिले, सबसे बड़ा पुरस्कार ये है कि आप सबका सामने हम आ सके और इतने देर तक आप सबको हमारे पास सुनने को मजबूर कर दिए। नमस्ते। थैंक यू फिर मिलेंगे जब बुलाइएगा।